सोया, मिलेट, व्हीट, शुगर, ग्राउंड नट्स एंड द मोस्ट वैल्यूएबल क्रॉप्स आर कॉटन एंड रबर. दीज आर द कैश क्रॉप्स. एंड I've told the difference in between farming by peasants. Peasants कहते हैं देहातियों को. So commercial mechanized form farming also. So after that we have read about the rice and stock or animal farming and selective breeding. And I've told you that archaeologists say that the wheel is the second most important invention in history. And we have read cattle, cattle, all the three main uses of cattle, like the cattle used for meat, cattle used for milk and dairy products, and cattle used for pulling carts and plows. So, after that, we have two questions. I have told you that must learn and write it in your neat copies, that sheep and goats. And afterwards, we have read horses, donkeys, mules, the speed of the donkeys, and also we have read about that the donkey is much tougher animal, which is why that is used widely in Pakistan, because it is a toughest animal. And the wild donkey can reach speeds up to 70 km per hour and keep up 24 km for 2 hours without a break. And the mules, which is cross between a female horse and a donkey, is very tough, hardworking animal, even if it is sometimes very stubborn. Stubborn kehte hain ziddi ko. Then poultry, that poultry, it provides eggs all the year, and when they're laying lives and over, they can be eaten. It's also you saw in the markets. And poultry is easy to rear, very easy to rear. Some eggs are allowed to hatch out into the chicks. And I told you that often the great sheds, very big and very large sheds, in which the birds are kept, have no windows. Why there's no window? Because they only lights which are switched on and off twice a day. Why? It's a trick. They have a trick. The birds are tricked into believing it is another day, and so lay more eggs. Means they laid 2 eggs in a day. So this method of rearing poultry is known as intensive farming. Intensive jo intahai shadeed kism ki farming hoti hai. So I have told you that do you think it is a good idea? No, it is not a good idea, because it's against the nature. So today our topic is, you are seeing on your screens, on your books, open your books also, open your books also on page number 41. Yes. Fishing. So our topic is fishing, because fishing is also important and it's also included in the agriculture. So that's why fishing is too much important topic for us. So fishing, this is usually included under agriculture, and although it produces only about 1% of human food, it is vitally important in some places. So, जो एग्रीकल्चर में ये शामिल होता है फिशिंग, और ये गो 1% है, जो ह्यूमन फूड जितनी हम यूज करते हैं उसका 1% है, लेकिन ये फिर भी बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये फिश में आपको विटामिंस भी मिलते हैं. जो कुछ फिशेज होती हैं लाइक साइमन फिश, उसमें
रिच मतलब होती है इन ओमेगा थ्री, और कई लोग हम खुद से जो नेचुरल सोर्स नहीं ले सकते वो आर्टिफिशियल सोर्स यानी कैप्सूल्स वगैरह लेते हैं ओमेगा थ्री के, तो इसमें साइमन फिश में यानी कुदरती तो नेचुरल उसमें पाई जाती है, तो इसलिए ये फिर भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इन लेस डेवलप्ड कंट्रीज लाइक पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया, भूटान एंड अदर कंट्रीज, फिशिंग इज डन फ्रॉम स्मॉल बोट्स ऑन रिवर्स, लेक्स एंड नियर द कोस्ट। जो डेवलप्ड अंडर डेवलप्ड कंट्रीज हैं जो कि तरक्की पजीर ममालिक हैं, उनमें जो फिशिंग है वो छोटी बोट्स के जरिए कश्तियों में, जो उसमें झीलों में, जो दरियाओं में और जो कोस्ट साहिल के नजदीक नजदीक वो फिशिंग करते हैं। डेवलप्ड कंट्रीज हैव जाइगेंटिक फिशिंग शिप्स विद मेनी इलेक्ट्रॉनिक एड्स टू लोकेट शोल्स। शोल्स कहते हैं बहुत बड़े झुंड को, गॉल को, जो काफी ज्यादा हो, यानी सॉरी, जो डेवलप्ड कंट्रीज है लाइक अमेरिका, इंग्लैंड, ये जितने यूरोपियन कंट्रीज जो डेवलप्ड कंट्रीज है वो क्या करते हैं, वो बहुत बड़ी बड़ी उसमें उनके पास शिप्स होती हैं और वो इलेक्ट्रॉनिक एड्स के जरिए, उनके पास जाहिर सी बात है नई टेक्नोलॉजी है, वो टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए वो बहुत बड़े बड़े गॉल और झुंड जहां पे होते हैं फिश के, वो वहां से उनको पिक करते हैं। फिश स्टॉक्स आर बिकमिंग सो डिप्लेटेड स्पेशली इन यूरोपियन वाटर्स That some species may become extinct. Extinct कहते हैं inactive को, नापैद को, और depleted कहते हैं खत्म हो जाना, यानी fish stock जो है वो खत्म हो रहा है, स्पेशली यूरोपियन जो उनके वॉटर्स है, जो यूरोपियन पानी है उसमें से फिश का स्टॉक खत्म हो रहा है, दैट सम स्पीशीज मे बिकम एक्सटिंक्ट, और कुछ जो उनमें जो इकसाम है वो नापैद हो चुकी है, इनएक्टिव हो चुकी है, यानी वो कम हो चुकी है, उनको इतना ज्यादा उनको पकड़ा गया है, उनको फिशिंग की गई है कि वो एक्सटिंक्ट है। लॉज नाउ लिमिट द अमाउंट दैट कैन बी कॉट एंड देयर इज अ ग्रेट एक्सपेंशन ऑफ फिश फार्मिंग, यानी अब उनको एक कानून बनाना पड़ा, एक लॉ बनाना पड़ा है कि इतनी आप फिश पकड़ सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं, और उन्होंने फिश फार्मिंग को एक्सपेंड किया है, यानी फिश फॉर्म्स बनाए हैं, वो जो किल्लत जो लोगों की 1% जो ह्यूमन फूड है उसको पूरा करने के लिए उन्होंने फिश फार्मिंग की तरफ तरजीहात अपनी दी है। जस्ट एज एनिमल्स on land are put in field and fed with special diets to make them grow quickly, यानी इनको अगर जानवरों को जमीन पे देखा जाए, put in fields and fed with special diet, जो इनको रखा जाता है एक खास जगह पे और उनको स्पेशल डाइट दी जाती है, क्यों? क्योंकि वो क्विकली ग्रो करे। आपने अक्सर जानवरों में ये देखा होगा कि आजकल जो काफ हैं, जो बछड़े हैं, उनको वो जो उनका टाइम पीरियड 2 years का था, यानी 2 years के बाद वो मार्केट में आते थे, आजकल वो उनको डाइट इस तरह की देते हैं कि उनको क्विकली ग्रो करने के लिए, जल्दी ग्रो करने के लिए वो आफ्टर 6 months में वो मार्केट में पहुंच जाते हैं, यानी इतनी ज्यादा जो फूड की कंजम्पशन है उसको पूरा करने के लिए वो नए नए तरीके उन्होंने दरियाफ्त किए हैं, और उनकी फूड इस तरह की है लाइक ब्रायलर, जो एक आम मुर्गी है उसको फर्ज करें अगर वो खाने के काबिल 6 महीने में या साल में, 1 साल के बाद वो मुर्गी होगी या 8 महीनों के बाद, 8 months के बाद वो मुर्गी खाने के काबिल है,
तो पोल्ट्री की आपके सामने मिसाल है, वो आप सारे देखते भी हैं बच्चे, कि आफ्टर 40 डेज और 40 to 45 डेज वो मार्केट में आ जाती है। तो यही उन्होंने, सो सम फिश नेक्स्ट टीचर, सो सम फिश ऑन पेज नंबर 42, नेक्स्ट पेज, यस, ऑन, सो सम फिश स्पेशली साइमन, ये एल है इसमें, SALMON, लेकिन ये इसको एल जो है ये समझ लें साइलेंट बोलते हैं, और इसको साइमन, साइमन आर बीइंग केप्ट इन जगनेटिक पेंस एंड फेड वेरी हेविली। उन्होंने कहा है कि कुछ जो मछलियां हैं लाइक साइमन फिश, साइमन फिश सिल्वर कलर की होती है, इसका पिंक फ्लैश होता है, और ये जो मैच्योर होती है इसकी जो खासियत है, मैच्योर इसने सी में होना, और उसके बाद ये फ्रेश वाटर में, ठंडे पानी में माइग्रेट कर जाती है, जो साइमन फिश है। और साइमन फिश रिच इन ओमेगा 3 है। वो क्या करते हैं कि स्पेशली साइमन को, साइमन फिश को बहुत बड़े बड़े पेंस कहते हैं बेटा, एनक्लोजर कह सकते हैं आप फॉर होल्डिंग एनिमल्स, जो बड़े बड़े जाल जिस तरह के होते हैं, ठीक है, और उनको उसमें, जैसे ये आप ऊपर देख रहे हैं, आपके पिक्चर यहाँ पे बनी हुई है, ये उन्होंने ये इसके चारों अतराफ में चले, उन्होंने ये सीमेंट के बनाए हुए हैं, तो यहाँ पे उन साइमन फिश को रख के ये उनको फेड करते हैं, उनको खिलाते हैं, और बहुत उनको जल्दी यहाँ पे पालते हैं। लेकिन जो मार्केट्स में ज्यादा अवेलेबिलिटी है साइमन फिश की, वो ही साइमन फिश है जो सी वाटर से आती है और माइग्रेट फ्रेश वाटर में हो जाती है। इन नॉर्दर्न यूरोप ह्यूज नेट्स आर बीइंग प्लेस्ड अक्रॉस द माउथ ऑफ डीप वाटर इनलेट्स, इनलेट्स कहते हैं खलीज को, यानी जो पैसेज बाय विच एनक्लोज्ड प्लेस में बी एंटर्ड, जजीरों के दरमियानी गुजरगाह को हम इनलेट्स कहते हैं, छोटे जो दरमियानी रास्ता उसका होगा। सो इन नॉर्दर्न यूरोप ह्यूज नेट्स आर बीइंग प्लेस्ड अक्रॉस द माउथ्स ऑफ डीप वाटर इनलेट्स ऑफ द सी, यानी जो नॉर्दर्न यूरोप है, जो शुमाली यूरोप है, वहां पे बहुत बड़े वो नेट्स लगाते हैं, ह्यूज नेट्स लगाते हैं, और कहाँ पे लगाते हैं, जहां पे गहरा पानी होता है और जजीरों के दरमियान, जो जजीरे के दरमियान एक तंग गुजरगाह होती है, जो छोटी जगह होती है, वहां पे वो नेट लगाते हैं, एंड दीज फॉर्म द पेंस, और वहां से उधर से वो जो एनक्लोजर है, जो पेंस जिसको कहते हो, कि उसमें जहां पे वो जानवर जानवर रखे जाते हैं, वहां पे वो मूव कर जाते हैं। दिस इंटेंसिव ब्रीडिंग रिजल्ट इन प्लेंटी ऑफ फिश बट ऑफ पुअर क्वालिटी, एंड देर इज अ कॉन्स्टेंट स्ट्रगल अगेंस्ट फिश डिजीजेस। जाहिर सी बात है, जब एक फर्ज करें, मैंने आपको एग्जाम्पल दिए साइमन फिश की, कि वो सी वाटर में मेच्योर होती है और सी वाटर के बाद माइग्रेट हो जाती है वो फ्रेश वाटर में, तो ये क्या करते हैं इन नॉर्दर्न यूरोप में, कि ये आगे उनके जो जहां पे इनलेट्स हैं, जहां पे गहरा पानी है, उसके सामने वहां पे ये नेट्स लगा देते हैं, वहां से कैप्चर करके इनको पेंस में डाल देते हैं। और जो उन्होंने कहा है कि जो इस तरह की इंटेंसिव ब्रीडिंग है, उसका रिजल्ट जो है, इसमें कोई शक नहीं कि बहुत ज्यादा फिश उनके पास आ जाती है, लेकिन उसकी क्वालिटी पुअर रहती है। तो इसीलिए वो मुसलसल अभी तक कांस्टेंट जो स्ट्रगल कर रहे हैं, जो फिश को डिजीज हो जाती है, वो उससे अभी तक स्ट्रगल कर रहे हैं। पाकिस्तान सफर्स बैडली फ्रॉम द ह्यूज इंटरनेशनल ट्रॉलर्स, ट्रॉलर्स कहते हैं बड़े जाल को, और पाकिस्तान सफर्स बैडली फ्रॉम द ह्यूज इंटरनेशनल ट्रॉलर्स फिशिंग इलीगली ऑफ द कोस्ट। तो जो
पाकिस्तान है वो सफर करता है कि यहाँ पे बड़े बड़े जाल और बड़ी बोट्स जो है वो इलीगली है, जो साले समंदर पे है, दे स्कूप अप फ्रॉम द सी अ वेरी लार्ज प्रोपोर्शन ऑफ द अवेलेबल फिश, सो दैट द लोकल फिशरमैन विद देयर सिंपल इक्विपमेंट आर बीइंग फोर्स्ड आउट ऑफ बिजनेस। यानी स्कूप कहते हैं एक, जैसे आप घर में स्पून यूज करते हैं, स्पून शेप्ड वेसल होती है विद अ लार्ज हैंडल। आप स्कूप आइसक्रीम के वो जो उसमें से निकालते हैं तो उसको भी वो स्कूप कहते हैं, उसका लार्ज हैंडल होता है और स्पून शेप उसकी होती है। सो दे स्कूप अप फ्रॉम द सी अ वेरी लार्ज प्रोपोर्शन ऑफ द अवेलेबल फिश, जो उधर समुन्द्र में अवेलेबल फिश होती है उसका काफी ज्यादा हिस्सा वो फिशिंग करते हैं, सो दैट द लोकल फिशरमैन विद दैट सिंपल इक्विपमेंट, जो उनके पास सिंपल सी इक्विपमेंट है उनके साथ, आर बीइंग फोर्स्ड आउट ऑफ बिजनेस, कि वो अपने बिजनेस को चलाने के लिए वो ये करते हैं। द फिश कॉट बाय द ह्यूज इंटरनेशनल शिप्स इज फ्रोजन ऑन बोर्ड एंड टेकन बैक टू अमेरिका, जापान और यूरोप, वेयर प्राइसेस आर much higher, with the result that prices in Pakistan have tended to soar। यानी जो मछलियां पकड़ी जाती है उनको फ्रोजन बनाया जाता है, उनको फ्रीज किया जाता है और उनको भेजा जाता है अमेरिका, जापान, यूरोप, और वहां पे क्योंकि प्राइसेस उनकी ज्यादा मिलती है निस्बतन पाकिस्तान के, और टेंडन कहते हैं इंक्लाइन को, रुझान को, और शोर कहते हैं इजाफे को, बढ़ जाने को। यानी यहाँ पे रुझान है कि उसमें इजाफा हो जाता है, हमें बाहर जब हम बेचते हैं तो उसकी जो कीमत है वो हाई होती है निस्बतन पाकिस्तान से। सो फिशिंग के बारे में मैं और भी आपको बता दूंगा, इसके बारे में हम और थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले हम हॉर्टिकल्चर पढ़ेंगे। ये जो पेज नंबर 42 पे है, नेक्स्ट टीचर, पेज नंबर 42 पे हॉर्टिकल्चर है, इसको हम रीड आउट करेंगे, इसको मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूंगा, और इन दोनों को, फिशिंग और हॉर्टिकल्चर को, आपको और मजीद एक्सप्लेन करूंगा। बट आई जस्ट सी ऑन योर स्क्रीन दैट व्हाट इज हॉर्टिकल्चर एंड हाउ डज इट रिलेट टू साइंस एंड टेक्नोलॉजी। हॉर्टिकल्चर इज द कल्चर ऑफ प्लांट्स फॉर फूड, कंफर्ट एंड ब्यूटिफिकेशन, सजावट के लिए पर्पसेस। इन लैटिन द टर्म हॉर्टिकल्चर मींस गार्डन कल्चर। बॉटनी इज द मेजर साइंटिफिक एरिया मोस्ट क्लोजली रिलेटेड टू हॉर्टिकल्चर। बॉटनी इज द स्टडी ऑफ प्लांट्स एंड देयर प्रोसेसिंग। द मोस्ट नोटेबल डिफरेंस फ्रॉम एग्रीकल्चर इज द हॉर्टिकल्चर डील्स विद स्मॉल स्केल गार्डनिंग एंड यूजली डील्स विद स्मॉल स्केल गार्डनिंग एंड यूजली इन इनक्लोज्ड गार्डन्स, ऑल्दो दिस इज नॉट अ नेसेसिटी व्हाइल एग्रीकल्चर इज डन ऑन लार्ज स्केल विद एक्सटेंसिव क्रॉप कल्टीवेशन। यानी जो हॉर्टिकल्चर है वो छोटे पैमाने पे, बिल्कुल छोटे पैमाने पे, स्मॉल स्केल पे होती है, और जो एग्री कल्चर है वो एक
बहुत बड़े एक्सटेंसिव क्रॉप कल्टीवेशन है, बहुत लार्ज स्केल पे होती है। एग्रीकल्चर इज द साइंस ऑफ ग्रोइंग फूड क्रॉप्स एंड क्रिएटिंग रियरिंग एनिमल्स फॉर फार्मिंग, उसको हम कहते हैं साइंस में बॉटनी इज द स्टडी ऑफ प्लांट्स एंड देयर प्रोसेसेस। और इसको हम क्या कहते हैं एग्रीकल्चर को, इट इज द साइंस ऑफ ग्रोइंग फूड क्रॉप्स एंड रियरिंग एनिमल्स फॉर फार्मिंग। सो नेक्स्ट टीचर प्लीज। हॉर्टिकल्चर मींस गार्डन। यस, यू आर सीइंग ऑन योर स्क्रीन ऑल्सो एंड ऑन पेज नंबर 42 आवर टॉपिक इज हॉर्टिकल्चर। Hortus is Latin for a garden. Hence, horticulture is a kind of garden growing. It is really a halfway stage between a garden and a farm. यानी जो hortus है उसको हम Latin में garden कहते हैं, और horticulture जो है वो जो garden growing उसको हम कहते हैं, बाग का उगाना उसमें छोटे पैमाने पे, स्मॉल स्केल पे। और ये हाफवे स्टेज है किसकी, फार्म की। हॉर्टिकल्चरिस्ट ग्रो वेजिटेबल्स, जो हॉर्टिकल्चरिस्ट हैं वो वेजिटेबल्स ग्रो करते हैं। कौन कौन सी वेजिटेबल्स, सच एज कैरेट्स, अनियंस, पीज, बीन्स, कैबेज, कॉलीफ्लावर्स ऑन अ लार्ज स्केल। Some specially near big cities grow large amount of flowers for the markets. Fruit orchards grow bananas, mangoes, lychees, apricots, peach, apples and pears, dates, oranges, lemons as well as nuts, almonds, pecans, जिसको हम pecans होते हैं अमरीकी अखरोट, जैसे हमारे वॉलनट्स होते हैं पेकेंस को हम अमरीकी अखरोट कहते हैं, कैश्यू जो काजू है, वॉलनट्स एंड वेरी इंपॉर्टेंटली ग्राउंडनट्स और यानी पीनट्स जिसको कहते हो, मूंगफली। सम नट्स आर ग्रोन फॉर ईटिंग बट मोस्ट आर ग्रोन फॉर ऑयल। ग्राउंडनट ऑयल स्पेशली इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर कुकिंग। यानी हॉर्टस जो है वो गार्डन है, वो उसको आप हाफ स्टेज उसको फॉर्म की कह सकते हैं। हॉर्टिकल्चरिस्ट जो है वो वेजिटेबल्स यहाँ पे उगाते हैं लाइक कैरेट्स, अनियंस, पीज, बीन्स और कैबेजेस, कॉलीफ्लावर्स, वो लार्ज स्केल पे भी करते हैं, इसको उगाते हैं इनको। और यहाँ पे फ्लावर्स यहाँ पे ग्रो किए जाते हैं जो कि मार्केट्स में पहुंचते हैं। ये इसीलिए किए जाते हैं कि इनके रेट्स, उनको पैसे अच्छे मिलते हैं, उनका बिजनेस अच्छा चलता है। फ्रूट ऑर्चर्ड्स जो फलों के बाग हैं, बागात हैं, वो उनको भी हॉर्टिकल्चर में हम कह सकते हैं, यानी बनानास, मैंगोज, लीचीज, जो कैश्यूज हैं, पेकेंस हैं, ग्राउंडनट्स हैं। और ग्राउंडनट्स को इसलिए भी ज्यादा इम्पोर्टेंट दी जाती है कि उसका ऑयल कुकिंग में भी यूज होता है। So there has been a very rapid increase in the amount of fruit grown in Pakistan in the last 10 years, especially oranges and lemons, mangoes, apples, grapes and guavas, all of which have increased between 50 to 100%. Yani, isme ek rapid increase aaya hai. फ्रूट ग्रोन में पाकिस्तान में जो हम लास्ट 10 ईयर्स है उनकी स्टडी करें तो उसमें बहुत ज्यादा रैपिड इंक्रीज आया है। किसमें, स्पेशली जो ऑरेंजेस हैं और लेमन्स हैं, मैंगोज हैं, एप्पल्स, ग्रेप्स, गावास, वो जो उनका इंक्रीज है वो 50 to 100% इंक्रीज है। यानी वो ऑलमोस्ट डबल, उसको आप कह सकते हैं कि डबल इंक्रीज हुआ है। Why? Because जब ये चीजें हम एक्सपोर्ट करते हैं तो उनके पैसे हमें बहुत ज्यादा अच्छे मिलते हैं। The value of fruit
value of fruit has risen from RS 935 million in 1991 to RS 7 billion 730 billion 7,330,000 in 2008. ये 2008 की उन्होंने स्टडी बताई है, जो एक्सपोर्ट राइज उन्होंने किया वो 935 मिलियन की उन्होंने 1991 में उन्होंने किया था, यानी ये ऑलमोस्ट 50-100% बढ़ गया। तो उन्होंने कहा, व्हाई डू यू थिंक देयर हैज बीन सच अ लार्ज इंक्रीज, व्हाई, बिकॉज हम एक्सपोर्ट करते हैं, वहां से पैसे हमें अच्छे मिलते हैं और इसीलिए हम इनको ज्यादा से ज्यादा उगाते हैं। बनानास हैव शोन अ सरप्राइजिंग फॉल फ्रॉम 2,02,000 टन इन 1991 टू 80,000 इन 1995, बट हैव राइजन अ लिटिल टू 151,000 इन 1,51,000 इन 2008। Can you suggest any reason for this? So I will ask this question, that can you suggest any reason for this? के bananas जो हैं, वो surprisingly fall हुए हैं, जो 202,000 tons 1991 में और जो 1995 में वो 80,000 पे आ गए, यानी उनको तो उनका growth rate बढ़ना चाहिए था, वो लेकिन कम हो गए। क्यों? बट हैव राइजन अ लिटिल टू 1,51,000 इन 2008, और 2008 की जो उन्होंने फिगर बताई है वो 1,51,000 है। सो अ क्वेश्चन इज दैट कैन यू सजेस्ट एनी रीजन फॉर दिस, के वो बनाना सरप्राइजिंगली फॉल क्यों हुआ 91 से 95 में? पहले वो 2,00,000 था उसकी जो, और अब जो है वो 1995 में 80,000 है। सो व्हाई दिस इज, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट? सो आई विल आस्क अ क्वेश्चन फ्रॉम यू टुमारो एंड वी विल रीड नेक्स्ट टॉपिक, इंपैक्ट ऑफ 2010 फ्लड्स ऑन पाकिस्तान। सो वी हैव रेड टुडे फिशिंग एंड हॉर्टिकल्चर।